ठंडा एवं काश हेउची किछि साधारण समस्या जहाकु लोक माने प्रतिदिन सामना करती। विशेषतः पाग परिवर्तन हेले एही समस्या गुड़िक लोकंकु अधिक असुविधार पकाई थाए। किंतु एही कारणरू लोक माने अनेक असुविधार सम्मुखीन हुअंती। काश हेतु लोक माने काश द्वारा खराब अवस्था भी थांती। एथिरु मुक्ति पाइबा पई लोक माने साधारणतः डाक्तर मानक ठारो औषध नियंती। एहा समस्यारू मुक्ति देई थाए, किंतु गला जंत्रणा एवं काश केवल धीरे धीरे मुक्ति पाई थाए। एथिरु मुक्ति पाइबा पई तत्क्षणात उपाय नाही। सही समय जदि आपण अधिक औषध खांती बा काश सिरप खाउछंती तेबे एहा आपणक स्वास्थ्य पई अनेक क्षति पहुंचाई पारे। काशरू शीघ्र आराम पाइबा पई चलंतु आज आमे घरोई रेमेडी गोटे जानिबा। सेठारे अनेक घरोई उपचार अछि जहा साहाय्य आपण काश समस्या शीघ्र आराम पाई परिबे। ताहले चलंतु आमे ए घरोई उपचारटी बा घरोई मेडिसिन टी बनेबा। सेथि पई गुड आफ्टरनून आपण मानको समस्त को मो तरफ नमस्कार। आशा करछि आपण माने समस्त भलरे थिबे, मु भी भलरे अछि। चलंतु वीडियो आरंभ करबा, किंतु वीडियो आरंभ करबा पूर्वरु आपण मानक भितर केहि जदि आज मो चैनल ले नुआ थांती ताले प्लीज प्रथम मो चैनल टी को सब्सक्राइब कर दियंतु, पाखर थिबा बेल आइकन को क्लिक करंतु, जहा पर मो नुआ नुआ वीडियो रो नोटिफिकेशन आपण मानक पाखरे खूब शीघ्र पहुंची जिवो। ताले चलंतु वीडियो आरंभ करबा। प्रथमे आमे गैस ऑन करबा, तावा बसेबा। तापरे आमे तावा रे गोटे चामच हळदी दबा। हळदी दे सारी हमर गैस रो फ्लेम को मीडियम रखिबा। रखिए को भलो भाबरे हमर भाजी दबा। देखि पारुथिबे हमर हळदीटी भलो भाबरे भाजी हे गेलानी, धुआं भी उठिलानी, कलर भी चेंज हे गेलानी। आमे एबे कोन करबा ना गैस को बंद कर दबा। एबे आमे अदा ग्रेट कर दबा। आपण माने चाहिले छेची परिबे। भलो भाबरे ग्रेट करनी सरला परे आपण माने गोटे खाली पात्र नेबे, ता सहित गोटे स्टेनर नेबे। एबे आपण माने कोन करिवे, जो अदा को आपण माने ग्रेट करके रखी जंती बा आपण माने छेची भी पारिबे, ताकू एबे आपण माने तार जूस को बाहर कर नेबे। गोटे चामच भलिया हेले हमर हेई जिवो, से हिसाब रे आपण माने गोटे चामच अदा रस बाहर करिवे। तापरे हमें 4 रु 5 टी गोलमरीच नबा। एकु एबे हमें कोन करबा ना भलो भाबरे गुंड कर दबा। एबे हमर गोलमरीचटी गुंड हो गला। एबे हमें जो अदार रसटी को बाहर करछु सेथिरे एबे हमें हळदीटी को ऐड करबा। एथिरे एबे हमें गोटे चामच भली महू दबा। गोलमरीच जो हमें गुंड करके रखिथिलु ताकू नबा। एको एबे हमें भलो भाबरे मिक्स कर दबा। एकु भलो भाबरे मिक्स करनेबे। मिक्स करने सारला परे आपण माने एकु दिन रे 2 रु 3 थर खाइबे। 2 रे 3 थर खाइले आपणकर काश कफ ए सब किछि दूराई जिवो। आपण माने जते बेले जदी बड़ लोक खाउचंदी गोटे चामच खाइबे, जदी छोट पिला खाउचंदी तो आधा चामच रु कम नेबे। जते बेले भी आपण माने एकु खाउचंदी खाई सारिबार आधा घंटा पर्यंत पानी पीबे नाही। आ खाई सारिबार आधा घंटा परे आपण माने एकु खाई पारिबे, किंतु एकु खाई सारला परे आधा घंटा पर्यंत कोनोसी पानी पीबे नाही। एटा आपण माने टिके मने रखिथिबे।
किंतु औषध आपणकर बहुत सुंदर काम दब 100% ग्यारंटी। आपण माने जेते जहाँ भी मेडिसिन खाइलेनी जोटा कि खाई दउथुबे छाड़ी जाउथुबो कि जदि खाई खाई मेडिसिन थकी गलेनी आपणकर काश भल हो नाही तो आपण माने थरे एई घरोई टिप्स करिकि देखंतु घरोई मेडिसिन खाइकि देखंतु देखिबे आपणकर काश पूरा पूरी भाबरे भल हे जिवो। कारण एथिरे हमर हळदी अदा महू गोलमरीच रहिला। हळदी रे कर्कुमिन एंटी इन्फ्लेमेटरी एवं एंटी ऑक्सीडेंट गुण रही। यह व्यतीत यह एंटी वायरल एवं एंटी बैक्टेरियल गुण रे मध्य भरपूर अटे जेउथिपई यह रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाइबारे बहुत लाभदायक। हळदी गला जंत्रणा एवं जंत्रणारू मुक्ति देइथाय। काश सहित आसुथुबा जो काश हवा पूर्व जोड़ा आमको आसे केमती टाइप अलग टाइप जो फीलटा हुए धई सही भाया से सब समस्या को आपणकर ये हळदी भल करि थाए। श्वासक्रिया समस्या आजमा एवं एभली सब किछि समस्या मध्य अत्यंत लाभदायक करि थाए आपणकर ये हळदी। ता सहित आपणकर रहिला महू अदा जोटा कि महूर व्यवहार केवल सुखिला काश को ह्रास करिबार नुहे बरं पाटी संक्रमण को ह्रास करिबार मध्य ये सहायक होइताए। काश पई अदा एवं महू बहुत प्रभावशाली एटा आपण माने भी समस्ते जानी छंती। अदा रे एंटीबैक्टेरियल व्यतीत एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण अछि जोटा कि हमर काश पई गला को शांत रखिबा पई ये बहुत सुंदर काम दै थाए। ता सहित एंटी एलर्जी गुण मध्य अछि अदा रे जहा फल रे एलर्जी ह्रास करिबार मध्य ये सहायक होई थाए। एवं हमर महू औषधीय गुण रे जणाशुना। महू रे अनेक एंटी फंगल एवं एंटी बैक्टेरियल गुण अछि जहा हमर गला जंत्रणा को शांत करिबारे सहाय्य करिथाए। एवं हमर एथिरे रहिला गोलमरीच जोटा कि एंटी बैक्टेरियल एवं एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण रे परिपूर्ण जहा संक्रमण को रक्षा करिबारे आपण को सहाय्य करिथाए। सेथि पई आपण ए घरोई उपचार को थरे खांतु देखिबे आपणकर काश पूरा पूरी भाबरे भल हे जिवो। जदि आपण मानकु एही घरोई उपचार टी भल लागि थाए बा आपणकर काम रे आसी थाए बा आपणको हेल्प कर थाए ताहले निहाती घरे बनेई की खांतु ता सहित आपणकर काश को ठीक करंतु आ आपणकर मतामत जणाया पई भूलिबेनी। आशा करछि आपण मानकु वीडियोटी भल लागिथिबो आपण मानकु पई बहुत हेल्पफुल भी मध्य हेतिबो। जदि भल लागि थाए ताले निहाती लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर देबे। मते ताले विदाई दियंतु पुणी देखाबो नेक्स्ट वीडियो रे। नमस्कार।